एवरीवन। तो मैं आ गई हूँ बहुत ही सारा ग्रीन सब्जी लेके। सो अब मैं स्टार्ट करती, ठीक है। ये है मूला के अचार। टेस्टी है। आज है सब मिक्स सब्जी। ज़्यादातर हमारे घर में ग्रीन सब्जी ही बनते हैं, अच्छा लगता है। टेस्टी है। वैसे मुझे बहुत भूख लग रहा था। मीन्स भूख लग रही थी। भूख लग रही थी। खा रही थी, हो रही थी, जा रही थी। सब मिक्स करके खाऊंगी मैं अब। ये है प्योर इंडियन स्टाइल खाना। इसको ऐसा खाना है और ऐसा करके मुंह में डालना है।
इसका मिक्स करके खा लूँगी। ऑलमोस्ट फिनिश्ड। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर देना और ढेर सारा प्यार देना। बाय।